Welcome to this lovely and energetic evening of Solid State. Hope everyone getting my voice clarity as well as the picture clarity too. And I announce, if anyone facing difficulty with the login, getting picture clarity or quality of the sound, please let me know. Okay. So, hope everyone is ready with what we have seen in last 2 to 3 lectures here in Solid State. Solid State is one of the important chapter. It's very easy, but tricky as well as important for the JEE and NEET examinations. We have divided Solid State into 3 sections. Section 1 is dealing with introductory definitions and topic related with the solid state. Second section dealing with the core concept of solid state. And third section is dealing with applications of the solid state. So, again, while we are going for the recap, I would like to listen from your side. What we have seen in last lectures, either summarize main heads or either if anyone interested spontaneously, please let me know the concept or maybe the definitions and concept what we have seen in last lecture. So, would like to hear from your side spontaneously, please. What are the heads or what the topic we have discussed till that here in solid state? There isn't any barrier of the language. You can talk in English, Hindi or Marathi. कौन से कौन से टॉपिक हमने लास्ट के लेक्चर में डिस्कस किए हुए हैं? थोड़ा सा आई वुड लाइक टू हैव हियर रिकैप फ्रॉम योर साइड. यस प्लीज. यस पायल महाजन. यस सर. क्या टॉपिक डिस्कस किया हमने लास्ट लेक्चर में? यस सर. सो लिटिल बिट पे फर्स्ट ऑफ ऑल वी रिवाइज्ड व्हाट वी स्टडीड अर्लियर, मींस व्हाट इज क्रिस्टलाइन सॉलिड्स एंड व्हाट इज अमॉर्फस सॉलिड्स. Then after that, we revised what are the simple unit cells or primitive unit cells. Then after that, phases, end unit cell. Then we discussed what are unit cell. There are 7 types, and you told us that we have to study only cubic for 12, and the rest are for higher studies. गुड. नसीब 12th स्टैंडर्ड के बच्चे, खास करके ऑलमोस्ट पुणे सिटी में सारे रहने वाले बच्चे हैं, और मैं एक्सपेक्ट करता हूँ कि बच्चे इंटरेक्ट जितना करेंगे हर लेक्चर के अंदर, बोल रहा हूँ जितना इंटरेक्ट करेंगे उतना लेक्चर में थोड़ा सा मजा आएगा. बोलेंगे तो जेन्युइनली कोई डिफिकल्टी में समझ सकता हूँ, नहीं तो मैं आप लोगों की इन्फॉर्मेशन के लिए बता दूँ, आज ही हमने डिसीजन लिया है. बहुत सारे बच्चे खाम खाम बोलते नहीं है, तो हो सकता है कि उनके घर पे एक चाय हो जाए, है ना. दोज वो आर स्टेइंग नियर बाय, हो सकता है कि हम उनके पेरेंट्स को कॉल करें और बोलेंगे चलो एक चाय के लिए आपके घर आ जाते हैं, आपके बच्चे के साथ फिर मस्त वहां पे बातें होगी, और वो बातें शायद रिकॉर्ड करके फिर लेके आएंगे हम. चलेगा क्या? नहीं ना. सो इट्स ऑलवेज बेटर टू हैव द इंटरेक्शन. दैट इज ओनली जस्ट सिंपल एक्सपेक्टेशन. कि जब हम लोग पूछते हैं क्या क्या देखा हमने लास्ट लेक्चर, क्या था, तो आपकी जिम्मेदारी बेटा हो कि आप लोग थोड़ा सा अनम्यूट करके आप बोले सर यस दिस आर द टॉपिक व्हाट वी हैव सीन. If you are prepared, batao, frankly, yes sir, we are prepared. If you are not prepared, bol sakte ho, yes sir, I'm sorry, couldn't make it yesterday. Bol sakte na hum log. 12th standard ke bache, Pune city mein rehne wale bache, aur ekdam is tarike se agar hum behave karenge, ki we are not ready to interact, we have the fear, we are shy, whatever, whatever, whatever. So many things are there. So I think it's not done. 12th science ke bache, doctor, engineer, IAS, IPS, kuch banenge. So I expect so. नेक्स्ट लेक्चर के अंदर ये मोनम सर्वार्थ साधम सब लोग छोड़ देंगे, नहीं तो हर एक को बोलता करने के लिए कई सारे तरीके हैं हमारे पास, तो वही तरीके अपनाने पड़ेंगे, है ना. तो प्लीज टेक नोट ऑफ दिस वन एवरीवन. वी एक्सपेक्ट दैट एवरीवन शुड टेक इनिशिएटिव फॉर द इंटरेक्शन, आइदर यू गॉट द टॉपिक नॉट व्हाटएवर दैट. मतलब कुछ क्वेश्चन आंसर्स हो सकते हैं, कुछ डिफिकल्टीज हो सकते हैं, उसके बारे में बोलिएगा, बिकॉज वी आर वेस्टिंग मच टाइम इन दैट वन. अदरवाइज इट्स अ वन साइडेड डिलीवरी हैपनिंग. We are just delivering the topic and we don't know either you are getting it, you are preparing it or not. So, इसलिए हमने आज decision लिया. तो हो सकता है, देखते हैं अभी कल परसों किसी घर चाय हो सकता है आपके से, जो नियर बाय रहते हैं हमारे पुणे सिटी में, तो उनके घर में चाय हो सकता है. तो देखिए लिस्ट में कहीं आपका नाम सबसे पहले ना आ जाए, और सब जानते होंगे शायद कि I'm the director of nuclear academy, so that's why it's easy for me to call your parents and to come. So, to have the tea with your parents and you too again. Otherwise, we'll call.
Okay, कोई बात नहीं. Let's come to the solid state. We were discussing solid state. As I stated, it's very easy but tricky chapter for JE or NEET, having much importance. And we are seeing first, that is, what are the properties of solid comparatively gases and liquid to again. Also, we are seeing types of solids. Solids can be classified to amorphous solids and crystalline solids. We are seeing the definition as well as properties and examples to again. And हमने ये भी देखा कि इस chapter में हमें amorphous solid discuss नहीं करने, हमें crystalline solid discuss करने, वो भी हमने देखे. Crystalline solids के भी classifications होते हैं. Molecular solids, ionic solid, metallic solids and covalent solids. And we have seen the properties comparative for all these and with examples. Then furthermore, we have started with the second half of the chapter, second part of the chapter, second section of the chapter, where we are dealing with core concept of solid state. Crystalline solid is a homogeneous solid in which constituent particles are arranged in definite repeating order. So this is the definition. This is a very important definition. Everyone must learn this definition. So crystalline solids are the solids in which crystalline solids are the solids in which constituent particles are arranged in a definite order, and then that is called as a crystalline solid. These are called as crystalline solids too, again, no doubt. Furthermore, we are seeing whatever the solid it has a smallest structure called as a unit cell. Unit cell are arranged in three-dimensional way and big space lattice of crystal lattice. We have seen the three-dimensional orderly arrangement of the particle is called as a lattice, and the way they are joined together is called as a lattice soil and basis called as a. So three-dimensional arrangement of the particles, of these particles itself, are called as a lattice, and the way they are connected with each other is called as a basis, and that makes a crystal lattice or a space lattice. Whatever crystalline solid it may be, it has a particle. Particle ka meaning is chapter ke andar lete hai. Particle ka matlab atom ho sakta hai, molecule ho sakta hai, aur ion ho sakta hai. Aur wo orderly arrange hote hai, three dimensional pe nahi, x, y, z axis pe orderly arrange hote hai. Aur agar nearest particle hum connect karte hai, to usse unit cell milta hai. Nearest particle connect karenge, to ek sabse chota structure milta hai, ek jise hum log unit cell aisa kehte hai. So unit cell is the smallest structure repeating throughout the crystal lattice, obtained by adjoining a nearest point. And that is called as a crystal lattice. That is called as a unit cell, sorry. That is called as a unit cell. And mathematician Bravais calculated how many unit cells are possible, because structure of unit cell depend upon two things. You can say edge length and bond angle. And based on that, mathematician Bravais calculated there are mainly seven types of unit cells. Seven types of main unit cells milte hain, jise kehte hain cubic unit cell, tetragonal, orthorhombic, monoclinic, triclinic, hexagonal, and rhombohedral. These are the mainly seven types of pigments. But EC cells ko aage wapas char substype mein hum log divide kar sakte hain. So unke char substype milte hain. Unit cell ke char substype milte hain, subtype milte hain. Usme se pehla hai, that is, you can say primitive unit cell, body centered unit cell, then face centered unit cell, and base centered, or also known as end centered unit cell. Abhi ये सारे सब टाइप्स और मेन सेवन टाइप्स को हम ऐड करते हैं तो टोटल कुल मिला के 14 टाइप्स ऑफ यूनिट सेल हम लोग को मिलते हैं, जो प्राइवेस मैथमेटिक्स ने कैलकुलेट किया. तो पहला जो क्यूबिक की बात करते हैं हम लोग, क्यूबिक ये मेन टाइप है. क्यूबिक के अंदर हमें तीन मिलते हैं. क्यूबिक में सिंपल यूनिट सेल होता है, कॉलेजर प्रिमिटिव ऑल्सो, बॉडी सेंटर्ड भी होता है और फेस सेंटर्ड भी होता है. सब में कम ज्यादा उसके किस होते हैं. कुल मिला के इस तरीके से 14 टाइप्स ऑफ यूनिट सेल हम लोग को मिलते हैं. वो हमें देखे टिपिकल यूनिट सेल का डायग्राम देखा, एज लेंथ ए बी सी क्या होता है देखा, बॉन्ड एंगल देखे, और ये सात यूनिट सेल्स और 14 यूनिट सेल भी देखा हमें क्या होता है. उसके बाद इस चैप्टर के अंदर हमें क्यूबिक यूनिट सेल को डिटेल में डिस्कस करना है. बाकी जो सिक्स टाइप्स बचते हैं वो इस चैप्टर का पार्ट नहीं है. तो इस चैप्टर में हम क्यूबिक यूनिट सेल को डिस्कस करते हैं. तो क्यूबिक यूनिट सेल का कंडीशन देखिए हमने. क्यूबिक यूनिट सेल के अंदर ए इज इक्वल टू बी इज इक्वल टू सी होता है, अल्फा इज इक्वल टू बीटा इज इक्वल टू गामा इज इक्वल टू 90 डिग्री कंडीशन होता है. और क्यूबिक यूनिट सेल के अंदर हमें तीन टाइप मिलते हैं, सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल, बॉडी सेंटर्ड क्यूबिक यूनिट सेल एंड फेस सेंटर्ड क्यूबिक यूनिट सेल. और फिर हमने कल देखा कि ये जो सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल है, बॉडी सेंटर्ड फेस सेंटर्ड क्यूबिक यूनिट सेल है, उन्हें चार हेड्स के अंदर देखना है. नंबर वन मेकिंग ऑफ यूनिट सेल, नंबर टू नंबर ऑफ एटम्स प्रेजेंट इन दिस वन, नंबर थ्री इज अ कोऑर्डिनेशन नंबर, नंबर फोर इज अ डेंसिटी इन दिस यूनिट सेल. अभी तीनों टाइप सिंपल क्यूबिक, बॉडी सेंटर्ड और फेस सेंटर्ड चार हेड्स के अंदर डिस्कस करने हैं. तो पहला अगर समझ में आता है तो दूसरा इजी आता है. दैट वाज अप टू ए स्टैंडर्ड. और कल का लास्ट टॉपिक जो हमने डिस्कस किया था, जिसको आज कंटिन्यू करना है, दैट इज हियर सिंपल क्यूबिक यूनिट्स को हमने डिटेल में स्टडी करना शुरू किया कर दिया. और सिंपल क्यूबिक यूनिट्स के अंदर फोर हेड्स आते हैं. पहला है मेकिंग ऑफ यूनिट सेल, जो यहां पे दिखता है आपको. दूसरा
दैट इज नंबर ऑफ एटम्स प्रेजेंट इन दिस यूनिट सेल. तीसरा आएगा कोऑर्डिनेशन नंबर और फोर्थ आएगा डेंसिटी हियर इन दिस सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल. तो पहला तो हमने क्लियर देखा है कि व्हाट इज द मेकिंग ऑफ दिस यूनिट सेल. तो हियर सिंपली वी हैव सीन दिस इज द यूनिट सेल, सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल व्हिच इज ऑब्टेंड आउट ऑफ के ए टाइप ऑफ क्लोज पैकिंग अरेंजमेंट्स. वो तो आगे आके समझेगा आपको ये क्या होता है ये क्लोज पैकिंग अरेंजमेंट. Here in this unit cell, there are eight corners and eight particles are present on the eight corners of this cube. It has 12 edges and six faces. This is the simply, you can say, making of simple cube unit cell. So adjoining the nearest particle here in AAA type of closed packing arrangement, we obtain this simple cubic unit cell. Furthermore, when we talk about the number of atoms present in this one, so how many number of atoms are present? So we have seen that this unit cell indicates it has eight particles on the eight corners of the cube. लेकिन हमने ये देखा कि ये जो स्पेस लैटिस दिखता है, स्पेस लैटिस के अंदर ये वाला आपको फ्रंट डायग्राम दिखता है, ये फ्रंट यूनिट सेल दिखता है. तो ये पूरा जो हम क्रिस्टल लैटिस देखते हैं इसके अंदर टोटल आपको एट यूनिट सेल दिखाई देता है. ये वाला वन, उसके पीछे दूसरा, तीसरा, चौथा और ये आगे वापस चार, कुल मिला के एट यूनिट सेल इसके अंदर दिखाई देते हैं. तो ये जो फ्रंट वाला एक यूनिट सेल है, इसी तरीके से उसके साइड में है, उसके पीछे है, उसके अलावा है, उसके लेफ्ट में, टॉप में, बॉटम में, हो सकता है, सब तरीके से हो सकते हैं. हम और ज्यादा निकालेंगे इसके अंदर, निकाल सकते हैं तो बहुत ज्यादा होगा. और यही तो इसी को यूनिट सेल कहते हैं कि दिस इज यूनिट सेल व्हिच इज रिपीटेड थ्रू आउट द क्रिस्टल लैटिस. एक्स एक्सिस पे भी वही है, वाई एक्सिस पे भी वही है और जेड एक्सिस पे भी वही है. तो यही रिपीट होता है सारी तरीके से, सारी जगह, ठीक है ना. तो ये इस तरीके से हम लोग इसके अंदर मिलता है. नाउ थिंग इज दैट यहाँ पे हमने देखेंगे कोई भी एक पार्टिकल देखते हैं तो जहां पे वी गेट अ पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन बिटवीन द मोर लाइंस, टू और मोर लाइंस, कहीं भी देखिए. जैसे कि मैंने ये देखा कि दिस इज द पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन, यहाँ पे पार्टिकल है, दैट इज नथिंग बट द लैटिस पॉइंट. और ये जो पार्टिकल होता है विच इज प्रेजेंट ऑन द कॉर्नर इज कंट्रीब्यूटिंग टू टोटल एट यूनिट सेल्स. तो ये सेंटर का पॉइंट देखिए, इसमें भी है, इसमें भी है, इसका भी, इसका पार्ट है, ऊपर की चारों का भी पार्ट, ये वाला. तो कॉर्नर पे कोई भी कॉर्नर का पार्टिकल देखते हैं तो टोटल एट यूनिट सेल में कॉन्ट्रीब्यूट करता है. दैट्स व्हाई इसका एक यूनिट सेल के अंदर का कॉन्ट्रीब्यूशन होता है 1/8. इसका एक सिंपल एग्जाम्पल जैसे मैंने बताया कि हम अगर फ्लैट में रहते हैं तो मानो हमारा कोई तो एक वॉल होता है जो दूसरे फ्लैट के साथ कॉमन होता है ना. अभी एक वॉल है, वॉल की उस तरफ दूसरा फ्लैट होता है, वॉल की इस तरफ हमारा फ्लैट होता है. तो वो जो वॉल है दोनों में डिवाइड होती है. पहले फ्लैट वालों को लगता है वो वॉल मेरी है, दूसरे फ्लैट वालों को लगता है वो वॉल मेरी है. एक्चुअली वो कॉमन है दोनों में. तो दोनों का भी आधा आधा हिस्सा उसके अंदर होगा, दैट वॉल बोथ ऑफ द फ्लैट. उसी तरीके से ये जो पार्टिकल है, कोई भी कॉर्नर का पार्टिकल एट यूनिट सेल में कॉन्ट्रीब्यूट करता है जो इस डायग्राम के अंदर दिखाई देता है. मैंने इसलिए बताया इस चैप्टर के अंदर आपका इमेजिनेशन पावर बहुत मैटर करेगा. जितना ज्यादा इस डायग्राम को 3D इमेजिन कर सकते हो, इस पार्टिकल को आप समझ सकते हो इमेजिनेशन के आधार पर, उतना ही ईजी जाएगा आपको समझने. ऑलमोस्ट सबको वो आता है, समझता भी है. सो इसीलिए एक पार्टिकल अगर 8 यूनिट सेल में कॉन्ट्रीब्यूट करता है तो एक यूनिट सेल के अंदर का कॉन्ट्रीब्यूशन उसका जहां पर हमें देखा था, दैट इज 1/8 पार्ट होता है. और ऐसे कितने कॉर्नर है तो कॉर्नर से 1/8 कंट्रीब्यूशन एक पार्टिकल का है. तो 8 कॉर्नर से 1/8 × 8 करेंगे तो 1 एटम. तो दो इसके अंदर हमें 8 पार्टिकल दिखाई देते हैं लेकिन असल में, एक्चुअल में ये पूरा जो यूनिट सेल सिर्फ एक एटम का बना होता है क्योंकि कॉर्नर से सिर्फ 1/8 इतना ही कंट्रीब्यूशन होता है. जैसे कि हमने बनाया कि अगर हम एक एप्पल लेते हैं और एक एप्पल अगर दो दोस्तों में खाना है तो आधा आधा होगा, अगर चार दोस्तों में खाना है तो आधे से भी आधा होगा, मतलब 1/4 एटम हर एक को मिलेगा. जितने लोग बढ़ते जाएंगे उतने उसके पार्ट बढ़ते जाएंगे, उसी तरीके से होता है. सो दैट इज व्हाट, एंड इसलिए दिस इज मेड अप ऑफ ओनली 8 atoms, 1 atom, ये हमने उसके अंदर देखा. तो सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल के अंदर मेकिंग ऑफ यूनिट सेल और दूसरा देखा नंबर ऑफ एटम्स प्रेजेंट इन दिस यूनिट सेल. अभी तीसरा देखना है कोऑर्डिनेशन नंबर एंड एक्चुअल स्पेस एक्वायर्ड इन दिस यूनिट सेल, ये हमें डिस्कस करना है. चलते उसकी तरफ, ठीक है. सो लेट्स मूव. होप सो यहां तक आपको सब कुछ समझा हुआ है, नहीं तो प्लीज बता दीजिएगा, अदरवाइज डिफिकल्टी तो आएगी. वही टॉपिक सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल और सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल के साथ जुड़े हुए टॉपिक दो देखें. तीसरा टॉपिक है इसके अंदर का, दैट इज कॉन्सेप्ट कोऑर्डिनेशन नंबर. कोऑर्डिनेशन नंबर वो क्या होता है देखेंगे. और फोर्थ जो टॉपिक है वो है डेंसिटी या फिर द स्पेस एक्वायर्ड. डेंसिटी हाउ मच स्पेस इज एक्वायर्ड बाय द पार्टिकल, ठीक है. उसके लिए मैं एक
3D डायग्राम ड्रॉ करना चाहूंगा, जैसे मैंने आपको कल बताया था कि मानो मेरे पास ये पार्टिकल्स है, ये दो पार्टिकल्स हैं और इसके नीचे वापस यहाँ पे दो पार्टिकल्स आते हैं, ऐसे है ना, ये पार्टिकल्स है, ये एटम्स हो जाएगा जो इस तरीके से अरेंज होते हैं, और इनके सेंटर अगर मैं कनेक्ट करता हूँ तो ये सेंटर कनेक्ट करूंगा तो इस तरीके से वो डायग्राम बनता है। ओके, ऐसे मैं और एटम निकालता हूँ, यहाँ पे भी एटम निकालता हूँ, यहाँ पे निकालता हूँ, इसका भी सेंटर कनेक्ट करता हूँ, सीधा लाइन आ जाए इस तरीके से आएगा। तो अभी इसके अंदर मैं बोल सकता हूँ कि ये एक यूनिट सेल है और ये दूसरा यूनिट सेल है, ये जो है इस तरीके से है, इसके ऊपर भी पार्टिकल हो सकते हैं, नीचे भी पार्टिकल हो सकते हैं। अभी ये अगर मैं एटम की बात करता हूँ, ये वाला एटम का ये वाला हिस्सा इस यूनिट सेल में आता है और इस एटम का ये वाला हिस्सा इस यूनिट सेल में आता है, तो इसी तरीके से आता है। तो मैं अगर सिर्फ एक यूनिट सेल रखना चाहूंगा तो ये इस तरीके से रहेगा, देखिए, समझ रहे आप? तो दिस इज द पार्ट ऑफ एटम, जैसा पूरा सर्कल निकाल सकते हैं हम लोग, स्पीयर निकाल सकते हैं, खास करके हम जब 3D की बात करेंगे तो स्पीयर निकाल सकते हैं, ये ऐसा। इसे भी मैं कट करता हूं तो इस टाइप का डायग्राम दिखेगा आपको, दिखाई दे रहा है सबको ये? तो ये डायग्राम दिखा दे, यही हमें, ये मैंने 2D डायग्राम निकाला, इसको 3D में दे, इसी टाइप का 3D डायग्राम निकालना है तो यहाँ पे बहुत मजा आता है, एक इमेजिनेशन वर्क करेगा आपका। देखिए हम कैसा डायग्राम निकाल सकते हैं उस तरीके का। तो ठीक है, फिर उसके बाद ये है, सो दिस इज सिंपल क्यूब निकाला मैंने, नथिंग मोर देन दिस, ये सिंपल क्यूब निकाला जो आप अच्छी तरह जानते। अभी इस क्यूब के अंदर क्या कहना है कि दिस इज, ये जो है ये अपना फ्रंट फेस है इस क्यूब का, ये फ्रंट फेस है, इमेजिन कीजिएगा और समझिएगा, दिस इज अ फ्रंट फेस और ये है, ये फ्रंट फेस, और फ्रंट फेस को हमें डिवाइड करना है आधा, देखिए आधा डिवाइड करना, जैसे यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे ये देखिए, ये जो लाइन देखते हैं इस तरह, ये वाला और ये वाला, तो ये दोनों के बीच में यहाँ पे एक सेंटर लाइन आता है, स्पेयर है, दो स्पीयर्स है, ऐसे स्पीयर निकालेंगे और ये सेंटर कनेक्ट करेंगे तो ये देखिए ये आधा लाइन होता है कि दोनों स्पीयर एक साइज के हैं, दोनों पार्टिकल एक साइज के, तो आधा होगा, तो ये और ये इसका आधा पॉइंट शायद यहाँ पे होगा, ये ऊपर का आधा पॉइंट शायद यहाँ पे होगा, इस लाइन का आधा पॉइंट यहाँ पे होगा और इस तरह, हाँ इक्वल, मतलब हर एज को मैंने हाफ में डिवाइड कर दिया, ऑलमोस्ट इक्वल, मैन्युअली मिस्टेक हो रहा है तो समझिएगा। ओके, लाइक दिस, इस तरीके से अभी डायग्राम ड्रॉ करता हूं मैं, इस पार्टिकल का ये जो सेंटर है, यहाँ पे सर्कल का पॉइंट रखते हैं, अगर हम ऐसे सर्कल ड्रॉ करते हैं मतलब स्पीयर जैसा ना, इस तरीके से स्पीयर होगा ड्रॉ, ये थोड़ा सा इस तरफ जा रहा है, लाइक दिस, ये स्ट्रक्चर इस तरीके से बनेगा, लाइक दिस, ये अभी मैं यही ऐसा कर करके ये पॉइंट के अराउंड में सर्कल निकालता हूँ, समझ रहे हैं आप? तो ये हो रहा है, तो ये मैं हटा देता हूँ अभी, क्योंकि हम सिर्फ ये फ्रंट फेस कर सकते हैं, इधर का फेस इस तरीके से रहेगा, ये इस तरीके से रहेगा, यहाँ का ये रहेगा और यहाँ का पार्टिकल ये रहेगा, तो ये ना सिर्फ मैंने फ्रंट फेस आपका डिवाइड कर दिया इसका, सेम इसी तरीके का फेस, ये जो फेस दिख रहा है इसको भी मैं आधा आधा डिवाइड करता हूँ लाइक दिस, और यहाँ पे देखिएगा ये डायग्राम इस तरीके से होगा, यहाँ पे आएगा और ये यहाँ पे इसका शायद आधा पॉइंट यहाँ पे आता है, यहाँ से ये इस तरीके से जाएगा, यहाँ से ये आधा इस तरफ आएगा, यहाँ से ये जो डायग्राम मैंने यहाँ पे सेम निकाला था वही इस फेस पे निकाला मैंने, टॉप पे फेस पे, ये वाला फेस और इधर का नीचे का फेस आपको दिखाई नहीं देगा, 3D व्यू करें हम क्यूब को, तो ये अगर देखते हैं हम लोग तो यहाँ से देखिए, ये आपको इस तरीके से मिलता है, ये सो दिस इज द 3D डायग्राम ऑफ दिस क्यूब, ये क्यूब का ऊपर का एक फ्लैट फेस है, ये सामने का फेस है, ये इस तरफ का फेस है, लेफ्ट वर्ड, ये राइट वर्ड और टॉप बॉटम वर्ड, तो लेफ्ट और बॉटम का दिखाई नहीं देगा किसी भी क्यूब को अगर आप देखते हो, है ना, किसी भी क्यूब को देखते हो, जैसे कि अभी ये ऑलमोस्ट क्यूबिकल लाइक स्ट्रक्चर है ऑलमोस्ट, इसका अगर ये फ्रंट फेस दिखाई देता है तो साइड का फेस आपको दिखाई नहीं देता है, मैं थोड़ा सा टिल करता हूँ, टिल करूंगा तो ये फेस भी दिखाई देता है और ये फेस भी दिखाई देता है, लेकिन टॉप का और बॉटम का आपको नहीं दिखा रहा है, मैं थोड़ा सा इस तरीके से और टिल्ट करता हूँ
तो आप ये भी देख पाएंगे, ये भी देख पाएंगे और ये भी देख पाएंगे, लेकिन ये वाला और ये फेस नहीं देख पाएंगे, पीछे का भी फेस उसका देख नहीं पाएंगे, इस तरीके से होता है। तो इसी तरीके से इमेजिन कीजिएगा, दिस इज द 3D डायग्राम फॉर सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल, ये इस तरीके से मिलता है। तो ये जो दिखता ना आपको ये वाला, ये पार्टिकल का 1/8 पार्ट है, टुकड़ा है। जैसे किसी एप्पल की अगर हम लोग 8 टुकड़े करते हैं तो एक टुकड़ा जिस तरीके से दिखेगा उसी तरीके से इसका टुकड़ा दिखता है। तो ये कॉर्नर पे वन पार्टिकल ऑफ दैट, दूसरा कॉर्नर है, तीसरा कॉर्नर है, फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स, सेवन्थ एंड एट कॉर्नर। अभी ये जो पीछे क्या थोड़ा सा इसका अलग व्यू दिखाई देगा, बिकॉज ये थोड़ा सा प्रॉपर 3D में कन्वर्ट करके दिखे आप लोग, प्रॉपर आपको दिखाई देगा इस तरीके से। और यहाँ से ये इस तरीके से, मतलब ये इस तरीके से भी होगा और इस तरीके से भी होगा। अभी ये प्रॉपर 3D में आ गया, देख रहे सबको। सो दिस इज व्हाट वी कैन से, ये हम लोग को मिलता है पार्टिकल दैट इज 3D डायग्राम ऑफ सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल, जो एक्चुअल पार्टिकल, मतलब ये देखते हैं हम कि कॉर्नर पे एक पार्टिकल तो प्रेजेंट है, बट पूरा का पूरा पार्टिकल इस यूनिट सेल का पार्ट नहीं, उसका सिर्फ 1/8 पार्ट इस यूनिट सेल का पार्ट है, बाकी दूसरे यूनिट सेल के पार्ट, इतना सा ही पार्ट आता है, इतना सा ही पार्ट आता है। तो दिस इज द डायग्राम ऑफ बिगेट्स हियर। अभी यहां पे हमें कोऑर्डिनेशन नंबर देखना है, कोऑर्डिनेशन नंबर, कोऑर्डिनेशन नंबर क्या होता है देखिए हम लोग। जैसे मैंने बताया कि सपोज दिस इज द डायग्राम जहां पे आपको पार्टिकल दिखाई देते, ये मैंने यहाँ पे कनेक्ट कर दिया सेंटर्स, तो ये सेंटर्स कनेक्ट करते ऐसे डायग्राम मिलता है, ठीक है। इसके मैं नीचे भी यहाँ पे पार्टिकल निकाल सकता हूँ इस तरीके से, ऐसे कई सारे अरेंजमेंट हो सकते हैं पार्टिकल के, लाइक दिस वन, इस तरीके से सारे पार्टिकल एक जैसे होंगे और इनके सबके सेंटर में कनेक्ट करता हूँ तो इस तरीके से डायग्राम हम लोग को मिल जाएगा, मिल जाएगा, मिलेगा कि नहीं। अभी ये जो डायग्राम बनता है, ये जो यूनिट सेल बनता है, पार्टिकल के इस टाइप के अरेंजमेंट बनता है, पार्टिकल के इस टाइप के अरेंजमेंट बनता है। यहाँ पे दिखता है ये सेंटर का पार्टिकल, कल मैंने एक ऐसा डायग्राम ड्रॉ किया था इसी का, जहां पे मैंने 4 पार्टिकल निकाले थे, नंबर 1, नंबर 2, नंबर 3 और नंबर 4 पार्टिकल्स, इनके सेंटर मैंने कनेक्ट किए थे लाइक इस तरीके से, ये मिला था। इसके पीछे भी एक पार्टिकल था, इसके पीछे भी एक पार्टिकल था और इसके पीछे भी एक पार्टिकल है और यहां पर भी एक पार्टिकल। अब ये टोटल 8 पार्टिकल दिखाई देते इसके अंदर, और 8 पार्टिकल को मैं कनेक्ट करता हूं तो इस तरीके से डायग्राम मिलता है हम लोगों को, क्यूब लाइक स्ट्रक्चर मिलता है, समझ रहे आप लोग। तो ये क्यूब लाइक स्ट्रक्चर, तो ये पार्टिकल का जो अरेंजमेंट है इसके कारण ये मिलता है, दैट इज सिंपल क्यूबिक यूनिट से मिलता है। अभी ये अरेंजमेंट का यही देखते हैं कि ये वाला इस अरेंजमेंट को थोड़ा इसके अंदर देखते हैं, इसके अंदर देखते हैं, ये वाला पार्टिकल सेंटर का, जिसका यहाँ पे पीछे आपको एक पार्टिकल दिखाई देता है, इसके पीछे भी एक पार्टिकल आपको दिखाई देगा लाइक दिस, इसके पीछे एक पार्टिकल आपको दिखाई देगा इस तरीके से, इसके पीछे भी एक पार्टिकल दिखाई देगा, सबके पीछे में, बस हमने अभी ये क्यूब कंसिडर कर लिया, ठीक है। अभी इस पार्टिकल की बात करते हैं, इस पार्टिकल को, तो अभी देखिए ये वाला पार्टिकल यहाँ पे इसको टच कर रहा है, यहाँ पे टच कर रहा है, ये वाला पार्टिकल यहाँ पे इसको टच कर रहा है, यहाँ पे टच कर रहा है, इसको टच कर रहा है। तो 2D के डायग्राम अगर कंसीडर करते हैं तो 2D में दिस पार्टिकल इज इन कॉन्टेक्ट विथ 4 अदर पार्टिकल्स, ये पार्टिकल इसको कॉन्टेक्ट कर रहा है, ये दोनों टच में यहाँ पे, ये दोनों टच हो चुके हैं यहाँ पे, ये दोनों टच हो चुके हैं यहाँ पर, ये दोनों यहाँ पर, ये दोनों में कोई टच नहीं है, ये पार्टिकल दोनों डिफरेंट है, ये पार्टिकल नो टच, ये पार्टिकल दो डायरेक्टली टच नहीं है, ये इसको टच है, इसको टच है और ये इसको टच है, ऐसा हो सकता है। बट ये वाला पार्टिकल सेंटर वाला डायरेक्ट इसके कॉन्टेक्ट में है, इसके कॉन्टेक्ट में, इसके। सो दिस इज 1, 1, दिस इज 2, दिस इज 3 एंड दिस इज 4। तो सेंटर वाला पार्टिकल की मैं बात कर रहा हूँ, तो सेंटर वाला पार्टिकल इज इन कॉन्टेक्ट विद 4, 1, 2, 3, 4 पार्टिकल इन द सेम प्लेन, एक्स एक्सिस एंड वाई एक्सिस। जेड एक्सिस क्या होगा, एक्जैक्टली इसके ऊपर एक पार्टिकल होगा, उसके नीचे पार्टिकल होगा जो हमने ऑलरेडी निकाला यहाँ, बस उतने ही पार्टिकल हो सकते हैं। तो अगर मैं सेंट्रल पार्टिकल की बात करूंगा तो सेम प्लेन में 1, 2, 3, 4 के साथ कनेक्टेड, इसके नीचे एक पार्टिकल है उसको टच हो चुका, इसके ऊपर एक पार्टिकल है उसको भी वो टच चुका है, टच हो चुका है, तो ये 5th और इसके ऊपर का आएगा 6th पार्टिकल। तो इस टाइप के पार्टिकल के अरेंजमेंट में कोई भी पार्टिकल कंसिडर करते तो 6 पार्टिकल के टच में, 1, 2, 3, 4 इसके नीचे और उसके ऊपर। सिंपल सा मीनिंग ऐसा कि अगर मैं एक पार्टिकल निकालता हूं इस तरीके से और ये पार्टिकल, तो देखिए ये दोनों एक दूसरे को टच है, यहां पे निकालता हूं तो ये पार्टिकल से पीछे टच कर रहा है, ये पार्टिकल से पीछे टच कर रहा है, ये वाला पार्टिकल दोनों के टच में। दिस इज कोऑर्डिनेशन नंबर। तो कोऑर्डिनेशन नंबर होता क्या है, कोऑर्डिनेशन नंबर होता है इट इज अ नंबर ऑफ एटम्स विथ विच एनी ऑफ द एटम इज इन कॉन्टेक्ट विथ और विथ विच एनी ऑफ द एटम इज कनेक्टेड। कितने, जैसे कि कार्बन इज टेट्रावेलेंट, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में देखते हैं लोग कार्बन इज टेट्रावेलेंट, कार्बन फॉर्म्स 4 बॉन्ड,
कार्बन हमेशा जहां कहीं मिलेगा आपको, कार्बन हमेशा 4-1 तैयार करता है, मतलब वो 4 आइटम के साथ अटैच हो सकता है। तो इस टाइप के अरेंजमेंट में, इस टाइप के अरेंजमेंट में कोई भी आइटम सिर्फ 6 आइटम को टच कर सकता है और 6 आइटम के कनेक्शन में रह सकता है, ज्यादा नहीं, कम भी नहीं, ज्यादा भी नहीं। एंड दिस इज कॉल्ड कोऑर्डिनेशन। कोऑर्डिनेशन नंबर का मतलब है कोई भी एक आइटम कंसिडर करे और वो कितने आइटम को टच कर सकता है, ओके, उसी को कहा जाता है कोऑर्डिनेशन। अभी हमें से कोई बच्चे ऐसे एक्सेस में सोचेंगे कि सर आप ये तो बोल रहे हो ये आइटम तो 6 आइटम के टच में है, बट व्हाट अबाउट दिस वन, 100% ये आइटम सिर्फ दोनों के टच में, इसके नीचे हो सकता है, इसके ऊपर हो सकता है, बट हम डायग्राम यहाँ पे लिमिट कर देता, इसके अगर यहाँ पर भी आइटम्स निकालते हैं, ऊपर भी आइटम्स निकालते हैं, दिस इज ऑल्सो कैन बी इन कॉन्टेक्ट विद 6-1। तो इस टाइप के अरेंजमेंट में कोई भी पार्टिकल मैक्स 6 आइटम के टच में हो सकता है, 6 पार्टिकल के टच में हो सकता है, और ये पार्टिकल आइटम हो सकते हैं, ये पार्टिकल आयन हो सकते हैं और मॉलिक्यूल हो सकते हैं, एंड दिस इज कॉल्ड एज कोऑर्डिनेशन नंबर। तो सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल के अंदर कोऑर्डिनेशन नंबर इज 6। कोऑर्डिनेशन नंबर कितना है? 6। व्हाट इज कोऑर्डिनेशन नंबर? इट इज द नंबर ऑफ एटम विथ व्हिच एनी एटम इज इन कॉन्टेक्ट विथ। कोई भी एटम दूसरे कितने एटम के टच में है, दैट इज कॉल्ड एज कोऑर्डिनेशन नंबर। तो सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल के अंदर एनी एटम इज इन कॉन्टेक्ट विथ मैक्स 6 एटम्स और 6 पार्टिकल्स। ओके, मैं एटम यूज कर रहा हूं बार-बार, लेकिन यू कैन जस्ट टेक इट एज एटम, आयन और मॉलिक्यूल मींस पार्टिकल। सो व्हाटएवर द पार्टिकल इज इन कांटेक्ट विद, हाउ मच नंबर ऑफ पार्टिकल्स इट इज इन कांटेक्ट विद, सो इट इज इन कांटेक्ट विद 6 पार्टिकल्स एंड दैट्स व्हाई कोऑर्डिनेशन नंबर इज 6। तो कोऑर्डिनेशन नंबर ऑफ सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल इज 6। आई हैव डेमोंस्ट्रेटेड हियर हाउ इट इज क्लियर। नाउ नेक्स्ट वी हैव टू डिस्कस द डेंसिटी, हाउ मच स्पेस इज एक्वायर्ड हियर। हाउ मच स्पेस इज एक्वायर्ड, मतलब देखिएगा कि हम पानी का बॉटल लेते हैं हमारे घर के अंदर, पानी का बॉटल लेते हैं और पानी के बॉटल के अंदर पानी भर देते, हो सकता है हम पानी का बॉटल आधा भरे, अगर आधा भरेंगे तो हम कह सकते हैं कि पानी का बॉटल आधा भरा हुआ है, आधा खाली है, आधा एम्प्टी है, तो अभी भी उसके अंदर स्पेस है। हम हो सकता है उसको और पानी भर दे या फुल कर दे, पानी फुल भरने के बाद हो सकता है उसके अंदर अभी एक बूंद भी ना समाए, पानी के एक बूंद भी ना समाए, दैट मीन्स नो मोर क्वांटिटी ऑफ वाटर कैन बी पुट इन दैट, दिस इज कंप्लीटली फिल्ड, टोटल स्पेस इज रिक्वायर्ड, है ना। अभी लिक्विड के केस में ये पॉसिबल है, लिक्विड के केस में होता क्या है कि लिक्विड कैन ऑक्यूपाई एनी ऑफ द वॉल्यूम और सॉरी एनी ऑफ द शेप एंड दैट्स व्हाई इट गोज ओवर दैट। बट अगर मानो हम एक बॉक्स लेते हैं, ऐसे क्यूब लाइक बॉक्स देते हैं ना, कभी कभी आप अमेजोन से कुछ मंगाते हो तो, चाहे मोबाइल वगैरह आप मंगाते हो, तो आप सब लोग अभी मोबाइल पे पढ़ रहे होंगे, लैपटॉप पे पढ़ रहे होंगे, आप सब ने मोबाइल तो मंगाया शायद किसी भी ऑनलाइन साइट से या दुकान से लाया, तो मोबाइल एक बॉक्स में होता है, क्यूबॉइड लाइक बॉक्स में होता है, उस बॉक्स में मोबाइल होता है, मोबाइल के साथ क्या आपका चार्जर होगा या फिर कुछ हेडफोन होगा, व्हाटएवर इज दैट, सब कुछ होगा, मैनुअल होगा, बट वो जो बॉक्स दिया है, बॉक्स के अंदर का सारा स्पेस एक्वायर नहीं होता ना, कुछ स्पेस मोबाइल ने एक्वायर किया है, कुछ स्पेस मैनुअल ने एक्वायर किया है, कुछ स्पेस उसके अंदर के चार्जर ने एक्वायर किया है, लेकिन काफी सारा एम्प्टी स्पेस भी उसके अंदर होता है जो यहाँ पे दिखाई देता है। ये पार्टिकल्स हमें इस तरीके से बना है, इस तरीके की रचना है पार्टिकल की, अरेंजमेंट है, स्ट्रक्चर है, तो इसके अंदर ये पार्टिकल दिस इज एक्चुअली स्पेस एक्वायर्ड बाय द पार्टिकल, दिस इज एक्चुअली स्पेस एक्वायर्ड बाय द पार्टिकल, दिस इज एक्चुअली स्पेस एक्वायर्ड बाय द पार्टिकल, व्हाट अबाउट दिस, ये क्या है, व्हाट इज दिस, दिस इज एम्प्टी स्पेस, किसी भी स्पीयर के बीच में स्पेस तो रहेगा, दैट इज कॉल्ड एज एम्प्टी स्पेस। तो ये वाला एम्प्टी स्पेस दिखाई देता है, दैट इज लेफ्ट एम्प्टी। तो इस क्यूब के अंदर भी देखिए, इस क्यूब के अंदर भी ये वाला एम्प्टी स्पेस दिखाई देता है, ये पार्टिकल दोनों यहाँ पे टच हो चुके हैं, लेकिन ये तो एम्प्टी स्पेस है, एम्प्टी स्पेस तो होना है। तो स्पेरिकल पार्टिकल जब कभी किसी भी तरीके से अरेंज क्यों ना हो, उनके बीच में स्पेस होता है। तो इसीलिए ये जो क्यूब की बात करते हैं हम लोग, इस क्यूब के अंदर की अगर डेंसिटी निकालनी है कि हाउ मच स्पेस इज एक्वायर्ड एंड हाउ मच स्पेस इज लेफ्ट एम्प्टी, इन पार्टिकल ने एक्चुअली कितनी स्पेस एक्वायर की है और ये जैसा एम्प्टी स्पेस दिख रहा है, यहाँ पे एम्प्टी स्पेस दिख रहा है, यहाँ पे एम्प्टी स्पेस दिख रहा है, वो कितना है, मतलब ये पूरे क्यूब के अंदर है ना, पूरे क्यूब के अंदर कहीं ना कहीं एम्प्टी स्पेसेस है, तो एम्प्टी स्पेस कितना है और कितना पार्टिकल ने एक्वायर किया, वो कैलकुलेट करने के लिए हम लोग डेंसिटी का यूज करते हैं। सो वी हैव टू कैलकुलेट द डेंसिटी, मतलब हाउ मच स्पेस इज एक्वायर्ड बाय द पार्टिकल हियर इन दिस वन, और किसी भी स्फेरिकल इसमें इस तरीके का स्पेस तो रहेगा जरूर। तो कैसे निकालेंगे अब देखिए, सो नंबर वन, वॉल्यूम ऑफ क्यूब, ये जो क्यूब दिखता है, इस क्यूब का वॉल्यूम कितना होगा, अभी देखिए यहां से लेकर यहां, जिसे मैं इसे ए पॉइंट कहता हूँ, इसे मैं बी पॉइंट कहता हूँ, इसे सी पॉइंट कहता हूँ, है ना, ऐसे कॉर्नर बम पॉइंट देता हूँ। सो माना कि ये जो एज लेंथ है वो ए है, एज लेंथ यहां से यहाँ एज लेंथ है। अब ये क्यूब होने के कारण
लेंथ इज इक्वल टू ब्रेथ इज इक्वल टू हाइट. सो इसलिए हम जो कहते हैं ए इज इक्वल टू बी इज इक्वल टू सी, अल्फा इज इक्वल टू बीटा इज इक्वल टू गामा इज इक्वल टू 90 डिग्री. तो दिस इज एज लेंथ, ए इज इक्वल टू बी इज इक्वल टू सी, दिस इज बी, दिस इज ए एंड हाइट इज सी, है ना, ये हम अच्छी तरह जानते हैं. सो यहाँ पे ये क्यूब होने के कारण लेंथ इज इक्वल टू ब्रेथ इज इक्वल टू हाइट, सो दैट्स व्हाई हम कह सकते हैं ए इज इक्वल टू ए इज इक्वल टू ए. एज लेंथ कितना है हमारा ए, तो ए भी ए से हो सकता है, बी भी ए हो सकता है और हाइट भी ए ही होगा, सारे एज लेंथ सेम होंगे बिकॉज इट इज अ क्यूब, है ना. सो व्हेन यू कैलकुलेट दिस एज लेंथ दैट इज ए इज इक्वल टू ए इज इक्वल टू, तो ए इज इक्वल टू ए इज इक्वल टू ए, दिस इज यू कैन से लेंथ ब्रेथ एंड हाइट. सो अभी कोई बताएगा मुझे हाउ टू कैलकुलेट द वॉल्यूम ऑफ द क्यूब, क्यूब का वॉल्यूम निकालने का फॉर्मूला क्या है, कोई बताएगा? लेंथ क्यूब. वेरी गुड. सो एल क्यूब, लेंथ क्यूब इज अ फॉर्मूला टू कैलकुलेट द वॉल्यूम ऑफ द क्यूब. अभी लेंथ कितना हमने कंसीडर किया, ए, ये लेंथ भी है, ब्रेथ भी ए है और हाइट भी ए है बिकॉज बीइंग इट्स अ क्यूब, सो इट विल बी ए क्यूब, होगा कि नहीं होगा? सो वी हैव कैलकुलेट द वॉल्यूम ऑफ द क्यूब, फर्स्ट थिंग. दूसरा, दिस एज लेंथ ए, अभी ये पार्टिकल है, सो दिस इज द पार्टिकल, इसका सेंटर है, ये इसका डायमीटर है, यहां से लेकर ये, इज इज द रेडियस, यहां से लेकर यहाँ ये रेडियस है, ये रेडियस है, तो डायमीटर इज इक्वल टू ट्वाइस आर, होता है कि नहीं होता है? डायमीटर इज द ट्वाइस आर. सो यहां से देखते ये स्पेयर है, पार्टिकल का स्पेयर है, दिस इज नथिंग बट द आर, यहां से यहां तक इसका आर्क है, दिस इज नथिंग बट द रेडियस, इस पार्टिकल का यहां तक रेडियस है, इस पार्टिकल का रेडियस यहां तक है, तो ए इज इक्वल टू ट्वाइस आर, वाय कि नहीं हुआ? तो हम कह सकते हैं ए इज इक्वल टू ट्वाइस आर, बट ए इज इक्वल टू ट्वाइस आर, इजी, आर इज द रेडियस ऑफ दिस पार्टिकल, आर इज द रेडियस ऑफ दिस पार्टिकल, दोनों पार्टिकल सेम होने के कारण आर सिमिलर है, दोनों पार्टिकल सेम है इसलिए आर सिमिलर है, ए इज इक्वल टू ट्वाइस आर, ये हम लोग इसके अंदर मिल जाता है. सो अभी ए का क्यूब यहाँ पे पुट करना है तो ये कितना आएगा फिर, देयरफॉर वॉल्यूम ऑफ द क्यूब ए क्यूब इज इक्वल टू, ए का वैल्यू कितना है, ट्वाइस आर क्यूब, तो ये कितना आएगा बता दीजिए एनीवन, कितना होगा, 8 आर क्यूब. वेरी गुड, 8 आर क्यूब, दिस इज द वॉल्यूम ऑफ द क्यूब, व्हाट वी गेट हियर, दिस इज द वॉल्यूम ऑफ द क्यूब. नाउ दूसरी चीज, ये टोटल जो क्यूब हमारा है, इस क्यूब का वॉल्यूम निकाला हमने 8 आर क्यूब. अभी हम कोई भी स्पेयर लेते हैं, है ना, ये जो पार्टिकल स्फेरिकल है, इस पार्टिकल का स्फेरिकल, भले मैंने यहाँ पे सर्कल ड्रॉ किया, मैं सर्कल दिखा सकता हूँ, लेकिन अगर हम कोई भी एक ये लेते हैं, मतलब स्फीयर लेते हैं, ना, सपोज दिस इज द बॉल व्हिच इज स्फेरिकल, अभी ये स्फेरिकल है, है ना, तो ये स्फेरिकल है, तो बता दीजिए कि स्फीयर का वॉल्यूम कैलकुलेट करने का फॉर्मूला क्या है, 4/3 पाई आर क्यूब, वॉल्यूम ऑफ स्फीयर इज इक्वल टू 4/3 pi r cube. Very good. This is the formula. किसी भी sphere का formula, volume, हम इस formula से निकाल सकते हैं. किसी भी sphere का. अभी 4/3 pi r cube is a general formula to calculate the volume of sphere. No doubt. हमने already simple cubic unit cell के बारे में देखा है कि simple cubic unit cell is made up of only one particle. Calculate किया था हमने. ये particle कितना है? 1/8. ये 1/8 थे, ऐसे कितने पार्टिकल है, 1/8 मल्टीप्लाई बाय 8, कुल मिला के 1, तो इसका मतलब है सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल इज मेड अप ऑफ ओनली वन स्फीयर, ओनली वन एटम, एंड दैट्स व्हाई वॉल्यूम ऑफ पार्टिकल दैट इज नथिंग बट द 4/3 pi r cube, जो इतना ही है वही है. ओके, सो इस पार्टिकल का, हमें पार्टिकल का रेडियस पता है तो हम लोग निकाल सकते हैं कितना वॉल्यूम होगा उसका, ये भी निकाल सकते हैं कितना होगा, ठीक है. अभी क्या करते हैं हम लोग, ये जो क्यूब है, वॉल्यूम ऑफ क्यूब काउंट्स टू बी कितना है, वो 8 आर क्यूब, एंड दैट्स काउंट्स टू बी 100%, क्यूब का वॉल्यूम 100% है. देन वॉल्यूम ऑफ स्फीयर, एक एटम जिसका वो बना है, विच इज 4/3 pi r cube, काउंट्स टू बी 1%. ये जो क्यूब है, इस क्यूब का वॉल्यूम कितना है, 8 r cube इज द वॉल्यूम ऑफ द क्यूब. आउट ऑफ दैट इसके अंदर पार्टिकल फिट है और कुछ एम्प्टी स्पेस है, तो पार्टिकल ने कितना एक्वायर किया, अगर हम वॉल्यूम का क्यूब 100% मानते हैं,
तो पार्टिकल का वॉल्यूम कितना है 4 बाय 3 पाई आर क्यूब, वो कितना परसेंट होगा? क्रॉस मल्टीप्लिकेशन निकाल सकते हैं हम लोग लाइक दिस तरीके से. तो x इज इक्वल टू, x इज इक्वल टू क्या होगा हमारा, 100 अपॉन 1 इनटू 4 बाय 3 पाई आर क्यूब इनटू ये क्या होगा 1 अपॉन 8 आर क्यूब रहेगा. सो ये आर क्यूब, आर क्यूब चला जाएगा, कोई भी कैलकुलेट कीजिएगा, ये रहेगा 100 अपॉन 1 इंटू 4 बाय 3 इंटू पाई का वैल्यू कितना होता है 22 बाय 7 इंटू 1 बाय 8 ये आप निकाल, ये हम कैलकुलेट सब कर सकते हैं. सो वॉल्यूम ऑफ स्फीयर इज 4 बाय 3 पाई आर क्यूब, उसे हम परसेंटेज में कन्वर्ट करेंगे तो कुछ परसेंटेज आ जाएगा. ओके, कितना परसेंटेज आ जाएगा आप लोग कैलकुलेट कर सकते हैं, हम लोग कैलकुलेट कर सकते हैं, दैट इज 52.4% आएगा. ये कैलकुलेट करेंगे तो 54 point something% आएगा, 54% आएगा. आप कैलकुलेट करो, मैं आपको बताता हूँ इसका मतलब क्या हुआ. अगर ये 54% आ जाता है, सॉरी 52% आ जाता है, 52.4 आता है, तो ये जो वॉल्यूम ऑफ क्यूब है, क्यूब का वॉल्यूम 100% है, आउट ऑफ दैट पार्टिकल ने जो एक्वायर किया वो है 52%, रिमेनिंग स्पेस इज एम्प्टी, रिमेनिंग स्पेस इज एम्प्टी, ये एम्प्टी स्पेस है. कितना है 100 माइनस 52 करेंगे तो ऑलमोस्ट 48 या फिर मोर एग्जैक्टली आप तो 47.6 इतना स्पेस आता है, 47.6% स्पेस इज एम्प्टी इन दिस क्यूब, एम्प्टी इन दिस क्यूब. तो कोई भी सॉलिड, हम ये क्यूब स्टडी कर रहे हैं याद रखिएगा, हम कोई भी सॉलिड की बात करते हैं, कोई भी सॉलिड बनता है तो सॉलिड की डेंसिटी मैटर करती है, सॉलिड की डेंसिटी मैटर करती है. आप देखिए अगर पत्थर को हम देखेंगे ऐसा मार के तो पत्थर काफी स्ट्रांग लगता है, वुड के ऊपर मारेंगे तो वुड काफी इतना स्ट्रांग नहीं होता है. रीजन बिहाइंड दैट इज नथिंग बट द डेंसिटी, हाउ द पार्टिकल्स आर अरेंज्ड इनसाइड ऑफ द सॉलिड. किसी भी सॉलिड के अंदर पार्टिकल किस तरीके से अरेंज किए गए, अगर पार्टिकल इस तरीके से अरेंज किए गए लॉट ऑफ एम्प्टी स्पेस रिमेन्स इनसाइड, जस्ट 52.2 or 4% स्पेस इज एक्वायर्ड, ऑलमोस्ट 47.6 or 48% स्पेस इज एम्प्टी. तो कोई भी सॉलिड अगर सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल जिस तरीके से बनता है उस तरीके से अरेंजमेंट से बनता है तो उसके अंदर उतना स्पेस एक्वायर्ड होता है, दैट इज कॉल्ड इन इंग्लिश से परसेंटेज स्पेस एक्वायर्ड. अभी डेंसिटी भी निकाल सकते हैं, डेंसिटी का फॉर्मूला है हम जानते हैं, डेंसिटी इक्वल मास अपॉन वॉल्यूम. तो ये जो होगा कितना मास इसके अंदर प्रेजेंट है डिवाइड बाय इसका वॉल्यूम कितना है, उससे हम डेंसिटी निकाल सकते हैं. समझ रहे हैं आप लोग, निकाल सकते हैं. बट दिस इज सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि हाउ मच स्पेस परसेंटेज स्पेस इज एक्वायर्ड बाय द पार्टिकल एंड हाउ मच स्पेस इज लेफ्ट एम्प्टी, वी हैव कैलकुलेट विद दिस. सो वंस अगेन कम टू द पॉइंट व्हाट वी आर डिस्कसिंग, हम डिस्कस कर रहे हैं क्यूबिक यूनिट सेल के टाइप्स. देयर आर 4 टाइप्स ऑफ क्यूबिक यूनिट सेल. नंबर 1 सिंपल क्यूबिक, सॉरी 3 टाइप ऑफ सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल, बॉडी सेंटर्ड एंड फेस सेंटर्ड. सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल के अंदर हमने 4 हेड्स देखे. नंबर 1 मेकिंग ऑफ सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल किस तरीके से बनाया, दूसरा दैट इज यू कैन से नंबर ऑफ एटम्स प्रेजेंट इन सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल, तीसरा कोऑर्डिनेशन नंबर इन सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल व्हिच इज 6 जो हमने ऊपर देखा, एंड हाउ मच स्पेस इज एक्वायर्ड. भले मैंने यहाँ पे डेंसिटी लिखा है, हमें डेंसिटी भी कैलकुलेट करना है करेंगे, तो पहले हमने स्पेस निकाला कि हाउ मच स्पेस इज एक्वायर्ड. सो सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल अगर ये बनता है तो 52.4% स्पेस इज एक्वायर्ड एंड ऑलमोस्ट 48% स्पेस इज एम्प्टी. सो दिस इज व्हाट वी कैन से सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल. अभी ये एक बार आपको समझ में आया तो बीसीसी और एफसीसी के अंदर इसी तरीके से देखना है हमें, इसी तरीके से. सो मैं एक बार आपको बताऊंगा कि ये प्लीज आप थोड़ा सा रिवाइज करें और फिर हम लोगों को बीसीसी और एफसीसी समझ में कोई मुश्किल नहीं आए. होप सो एवरीवन गॉट इट, टिल देन थैंक यू मच, बाय बाय. इन केस एनी क्वेश्चन कम्स फ्रॉम कोऑर्डिनेशन नंबर, व्हाट काइंड ऑफ क्वेश्चन विल कम विद रिगार्ड टू कोऑर्डिनेशन नंबर. प्रशांत आई एम सॉरी आई डिडंट गेट योर क्वेश्चन इटसेल्फ. इन केस ऑफ क्वेश्चन कम्स फॉर कोऑर्डिनेशन नंबर, व्हाट काइंड ऑफ क्वेश्चन विल कम विद रिगार्ड टू कोऑर्डिनेशन. बाकी आई विल अपील रेस्ट ऑफ द पीपल हु डोंट हैव द डाउट कैन लीव द मीटिंग. Prashant, you can unmute yourself and let me, or you can ask your question, please. Whatever the text you forwarded, I didn't get the text. I didn't get the meaning of your question, actually. So, please unmute your voice and ask your question. आपको ऐसा पूछना है कि coordination number के बारे में कोई exam में किस तरीके से question आएगा? मतलब एग्जाम में इसके ऊपर किस तरीके से क्वेश्चन आएगा? यस प्रशांत, ओके. सो एग्जाम में क्वेश्चन इस तरीके से आ सकता है
खास करके आपको देखिए बोर्ड एग्जाम में और जेईई नीट में एमसीक्यूज होते हैं, एमसीक्यूज होते हैं, और एमसीक्यूज में होता है कि व्हाट इज द कोऑर्डिनेशन नंबर इन सिंपल क्यूबिक यूनिट्स, 6, 8, 12, 4. तो सिंपल आप आंसर देंगे 6, इट हैज टू बी लर्न्ड. अंडरस्टैंडिंग क्या होता है मैंने इस डायग्राम के साथ आपको बताया, ये लर्निंग का भी पार्ट है, लर्निंग का भी पार्ट. अंडरस्टैंड हुआ तो वेल एंड गुड, नहीं हुआ तो आप लर्न कर सकते हो कि यार कोऑर्डिनेशन नंबर सिंपल क्यूबिक यूनिट सेट इज AA6, जो हमने यहाँ पे प्रूव किया, लिखा भी है. इसके अलावा कुछ अलग तरीका नहीं है कोऑर्डिनेशन नंबर पूछने का, मतलब कोई अलग तरीका क्वेश्चन. हाँ, आपको जब बताया जाएगा हाउ विल यू डिस्कस सिंपल क्यूबिक यूनिट्स है, तो उसके अंदर आपको कोऑर्डिनेशन नंबर बताना पड़ता है कि कोऑर्डिनेशन नंबर इज 6. अभी कोई पूछेगा नहीं कि हाउ द कोऑर्डिनेशन नंबर इज 6. ओके, इट्स अ वेरी रेयरेस्ट केस इमेजिनेशन टिल डेट, अभी तक किसी ने पूछा नहीं है, तो वो यहाँ से आगे कोई पूछे जाने के चांसेस नहीं है. बट अगर पूछे जाते हैं तो मैंने आपको डायग्राम ड्रॉ करके बताया कि कोऑर्डिनेशन नंबर अगर अरेंजमेंट किस तरीके का पार्टिकल का, उसके हिसाब से यू कैन कंसिडर एनी ऑफ द पार्टिकल विच इज इन टच विथ हाउ मेनी पार्टिकल्स, अदर पार्टिकल्स, एंड डायरेक्टली दैट कम्स टू 6-1, जो हमने प्रूव किया है. बाकी कोऑर्डिनेशन नंबर में एमसीक्यू टाइप का या फिल इन द ब्लैंक्स टाइप का क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो इसे लर्न करके रखेगा. जेईई नीट में भी पूछा जा सकता है बिकॉज इट्स सिंपली लर्निंग पॉइंट, या फिर बोर्ड में भी पूछा जा सकता है जहाँ पे एमसीक्यूज होता है. थैंक यू वेरी मच, सी यू टुमारो एवरीवन. Thank you.